अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ दवा खाने से हकीम हसीनुद्दीन फिर आपकी खिदमत में हाजिर है एक शानदार नुस्खे के साथ। आज का हमारा टॉपिक है खांसी नज़ला ज़ुकाम, बदलता हुआ मौसम। इस मौसम में दोस्तों, मौसम का सबसे पहले वार नज़ला खांसी ज़ुकाम पे ही होता है। ये बढ़ जाती है और जब ये लग जाती है तो महीनों शिफा नहीं मिलती, महीनों परेशानी बढ़ जाती है। दोस्तों, इसमें सिर्फ आपको 4 चीज़ें लेनी है। पहली चीज़ मुलेठी, दूसरी चीज़ सोट सूखी हुई अदरक, तीसरी चीज़ काली मिर्च और चौथी चीज़ दोस्तों कलौंजी। 100 ग्राम मुलेठी ले लेंगे, 100 ग्राम सूखी अदरक यानी सोट ले लेंगे, 100 ग्राम कलौंजी और 25 ग्राम ले लेंगे दोस्तों काली मिर्च। इन सबको अच्छे से सफ़ूफ बना लेंगे, बारीक पाउडर बना लेंगे। और एक चीज़ का ख़ास ध्यान रखें, मुलेठी का ऊपर का छिक्कल निकाल कर फेंक देना है, तब वो ज़्यादा फ़ायदा करेगी आपको। मुलेठी किसी भी चीज़ में इस्तेमाल करनी है, सबसे पहले उसको शुद्ध कर ले, मुदब्बर कर ले, उसके ऊपर का जो छिलका होता है वो उतार कर फेंक दे, उसके बाद उसका पाउडर बनाए। और 25 ग्राम आपको काली मिर्च लेनी है। समझ में आ गया होगा। 4 चीज़ें हैं, मुलेठी 100 ग्राम, सोट 100 ग्राम, कलौंजी 100 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम। ये सारी चीज़ें लेकर के कूट छान के अपना पाउडर बना ले। इस्तेमाल का तरीका ये है, नाश्ते के बाद आधा घंटे के बाद गुनगुने पानी से आधा चम्मच, दोपहर के खाने के बाद आधा चम्मच और शाम को सोते वक्त आधा चम्मच गुनगुने पानी से दोस्तों लेना है। और कोई बात समझ में नहीं आए तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। और एक दरख्वास्त ये है दोस्तों, दुआ दवा खाने चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।